क्या उनका जुर्म सिर्फ ये था कि वो गरीब थे? हम कहते हैं कि यह आसमानी आफत है, मगर क्या ये सब सिर्फ बारिश की कहानी है? क्या हमने खुद अपनी ज़मीन के साथ जुल्म नहीं किया? हमने दरख्त काटे, नाले बंद किए, दरियाओं के रास्ते बेचे और फिर हैरान हैं कि पानी ने सब कुछ बहा दिया। क्या ये सैलाब नहीं, ये हमारी अपनी गफलत का तूफान है। मगर इन्हीं लहरों में कुछ चिराग भी हैं, वो चिराग जो अंधेरे को रोशनी में बदलते हैं। ये नौजवान जो अपनी जान दांव पर लगाकर दूसरों को बचा रहे हैं, ये लोग जो अपना खाना दूसरों के साथ बांटते हैं, ये वो जज्बा है जो हमें एक कौम बनाता है।